दोस्तों आज की इस वीडियो में ये कीबोर्ड है और इसमें कुछ की हैं वो वर्क नहीं कर रही हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पर चेक करवाऊंगा अभी कि कौन सी की काम कर रही है और कौन सी की काम नहीं कर रही है। अभी सबसे पहले मैं नोटपैड को ओपन कर लेता हूँ और फिर आपको की चेक करवाता हूँ। तो दोस्तों अभी मैं यहाँ पर कीबोर्ड को सामने रख लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। अभी दोस्तों जैसे मैं यहाँ पर क्यू प्रेस करूँगा अभी तो देखिए क्यू नहीं आ रहा है और उसके बाद डब्ल्यू चल रहा है, फिर ई चल रहा है, आर टी वाई यू आई आई चल रहा है और फिर ओ टी एंटर भी चल रहा है। ए नहीं चल रहा, ए नहीं चल रहा, एस चल रहा है, डी एफ जी एच जे के एल कोलन सेमी कोलन जेड जेड नहीं चल रहा, एक्स चल रहा है, सी बी चल रहा है, बी एन एन कोमा ये सब चल रहा है, अल्ट भी चल रहा है और उसके बाद स्पेस बार भी चल रहा है, अल्ट ये भी चल रहा है, विंडो बटन नहीं चल रहे हैं, कंट्रोल बटन चल रहा है, एस्केप बटन नहीं चल रहा है, एस्केप से बैक नहीं जा रहा। तो दोस्तों इसमें कुछ कीज काम नहीं कर रही है, कैप्स लॉक काम कर रहा है और शिफ्ट भी काम कर रहा है दोस्तों, जो भी साउंड आ गया है। दोस्तों एरो की सभी काम कर रही हैं और न्यूमेरिक में देखते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9। दोस्तों न्यूमेरिकल में भी सभी की काम कर रही हैं, डिलीट भी काम कर रहा है, बैक स्पेस भी। यानी दोस्तों इसमें टोटल 3 से 4 की हैं वो काम नहीं कर रही हैं। दोस्तों अभी मैं इसको ओपन करता हूँ और देखता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो इसको ओपन करने के लिए इसके बैक साइड में जितने भी स्क्रू हैं आपको सभी को खोल लेना है। और दोस्तों जब आप स्क्रू खोलेंगे तो उसके बाद जब आप इसको स्क्रू वापस टाइट करेंगे तो आपको इतना टाइट नहीं करना है कि स्क्रू जो हैं वो उनका लॉक टूट जाए। और सभी स्क्रू अलग अलग होते हैं, जैसे यहाँ पर जो पीसीबी होती है तो उसका स्क्रू अलग होता है, तो उसको आपको अलग रखना है और दूसरे सभी को अलग रखना है, क्योंकि ये सभी स्क्रू फिर वापस आपको मिलेंगे नहीं सेम और फिर आपको प्रॉब्लम आएगी। तो पहले आपको जो पीसीबी को छोड़ के बाकी स्क्रू हैं सभी को ओपन कर लेना है। ये दोस्तों यहाँ पर पीसीबी के 2 स्क्रू हैं, आपको इनको लास्ट में ओपन करना है। पहले सभी स्क्रू खोल लेने हैं क्योंकि सभी स्क्रू एक साइज के होते हैं, ये देख लीजिए। दोस्तों यहाँ पर एक स्क्रू लगा हुआ है, मैंने अभी ध्यान दिया तभी ये बाहर नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर भी अपने ऐसे स्क्रू ड्राइवर से ओपन कर लेंगे। तो दोस्तों अभी ये देखिए, ये ऊपर वाला कवर है जो मैंने निकाल दिया है। अंदर से आप देख रहे हैं ये कीपैड का पत्ता है वो यहाँ पर ये पत्ते लगे होते हैं जो ट्रैक होता है। और अभी यहाँ पर देखिए कि ये इसका पीसीबी है और यहाँ पर इसको पत्तों को प्रेस किया हुआ है। दोस्तों यहाँ पर ये हो सकता है कि डस्ट गई हो जिसकी वजह से काम नहीं कर रही हैं। तो दोस्तों इसको मैं क्या करता हूँ कि मैं इसको पहले सभी को क्लीन कर लूँगा। मैं अभी इसका जो वायर है उसको निकाल देता हूँ। दोस्तों वायर को मैंने निकाल दिया है और इसके यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं कनेक्शन वो भी निकाल लेता हूँ। दोस्तों ये मेन इसका ये यहाँ पर ही होता है, अगर यहाँ से आपने मिस्टेक कर दी तो यहाँ पर क्या होगा कि इसकी वजह से ही जो ट्रैक है पूरा कंप्लीट होता है यहाँ पर पीसीबी पर। तो अगर यहाँ पर आपने प्रॉपरली कनेक्ट नहीं किया तो यहाँ पर आपको प्रॉब्लम का फेस करना पड़ेगा। और ये पत्ता है इसका जो कीपैड का वो मैं साइड में रख देता हूँ।
इसको सिर्फ आपको ड्राई क्लीन करना है और मैं इसका जो पीसीबी है उसको भी बाहर निकाल लूँगा। इसको क्लीन कर लेंगे ड्राई ब्रश से। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये आप प्लास्टिक के ये कुछ देख रहे हैं पॉइंट से, पता नहीं इसे क्या कहते हैं क्या नहीं कहते, लेकिन मैंने ओपन कर दिया है। अभी इसको मैं वॉश करूँगा पानी से पूरे कीबोर्ड को, इसको नया बना देंगे। मैं सभी को यहाँ पर रख लेता हूँ। दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है कि बटन क्यों नहीं काम कर रहे, क्योंकि डस्ट की वजह से काम नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर जैसा अभी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इसमें डस्ट है। ये उतनी इसमें मेरे को डस्ट आपको नहीं दिख पा रही होगी, लेकिन ये देख रहे हैं मेरी फिंगर पर भी डस्ट आपको दिखाई दे रही होगी। तो डस्ट यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा है और इनको मैं वॉश कर लूँगा। और जो आप ये देख रहे हैं कीबोर्ड का जो फ्रंट साइड होती है, मैं इसको भी क्लीन कर लूँगा। और इसकी जो बैक साइड है जिसको अपने ओपन किया था उसको भी मैं क्लीन कर लूँगा। दोस्तों ये देखिए मैंने इसको वॉश कर लिया है अच्छे से। अब देखिए अभी ये थोड़ा गीला है और ऐसे इसको वॉश किया मैंने। और अभी इसको मैं पैक करके देखूँगा कि सभी की काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ये यहाँ पर ये बटन के ऊपर लगे होते हैं ये रबड़ के, और इसको आपको अच्छे से ड्राई कर लेना है क्योंकि इसमें ज़्यादा पानी रह सकता है। तो आपको ऐसे रख देना है उल्टी साइड में ताकि पानी निकल जाए। तो दोस्तों मैं इसका जो है ये रबड़ इनको ड्राई होने देता हूँ कुछ मिनट के लिए, और फिर इसको लगाएंगे पीसीबी को। और आपको जो वो कीपैड का पत्ता दिखाया था उसको भी आपको क्लीन कर लेना है, ड्राई क्लीनिंग करनी है उसको। और जो पीसीबी है उसको भी ड्राई क्लीनिंग कर लेनी है, क्योंकि अगर उसमें आप पानी लगाएंगे तो वो उसका सर्किट है वो डैमेज हो जाएगा। तो आपको सिर्फ इसको ही वाटर से क्लीन करना है जिसमें कोई भी सर्किट नहीं होता है। तो मैं अभी इसको सभी को यहाँ पर कुछ मिनट के लिए ड्राई करने के लिए रख देता हूँ। दोस्तों ड्राई करने के बाद आपको इसके नीचे कुछ रख लेना है ताकि जब यहाँ पर अपने ये जो रबड़ के बटन हैं वो इसके ऊपर लगाएंगे तो ये इधर उधर भागे नहीं। तो उसके लिए आपको यहाँ पर सेट कर लेना है इसको ऊपर, थोड़ा जो आपका सरफेस है वहाँ से थोड़ी ऊंचाई पर रहे, ये बटन नीचे से टच ना कर रहे हों। और उसके बाद आपको इनको ड्राई कर लेना है अच्छे से। ये ड्राई होने चाहिए ऐसे, इसमें पानी नहीं होना चाहिए। तो ऐसे देख देख के आपको सभी में ऐसे लगा देना है। यहाँ पर जैसे देखिए हल्का सा पानी है तो इसको साथ में आपको इसको ड्राई कर लेना है ताकि पानी ना दिखे इसमें। और फिर साथ में यहाँ पर आपको ऐसे रखते जाना है।
तो दोस्तों देखिए अभी इसमें ए बटन काम करने लग गया है और जेड भी करने लग गया है और क्यू भी। और इसमें दोस्तों एस्केप बटन काम नहीं करता था, तो अभी एस्केप बटन भी देखते हैं। जैसे दोस्तों ये फुल पेज है और अगर बैक पेज पर जाना होता है तो एस्केप बटन दबाना पड़ता है। तो अभी मैं एस्केप बटन दबाऊंगा तो देखिए काम कर रहा है। तो दोस्तों आई थिंक आप इस तरह से अपने कीबोर्ड को रिपेयर कर सकते हैं। ए एस जेड इसमें अभी सभी की काम कर रही हैं। और दोस्तों देखिए वॉश करने के बाद बिल्कुल न्यू जैसा हो गया है और इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। तो आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए दोस्तों फ़ोन साथी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।